देख सकते हैं हम लोग ट्रैक्टर में पानी चलाने वाला पंप फिटिंग किए हैं। बहुत अच्छा आइडिया है भाई, बहुत यूनिक है, अच्छा देखने में भी है और पानी भी बहुत बढ़िया देगा इसमें। ये बच्चे लोग देख रहे हैं इधर पानी कितना अच्छा से गिर रहा है। थोड़ा सा धूप का मौसम है, पानी पूरा फुल पंप डालेगा भाई। एक छोटा सा ट्रैक्टर है। अभी इधर बेल्ट इसका टाइट करेगा, बेल्ट टाइट करेंगे उसके बाद पानी बहुत अच्छा से इसमें डालेगा देगा वो। देख सकते हो कितना अच्छा पानी दे रहा है। नीचे पुली बड़ा वाला है, ऊपर छोटा वाला है, इसको स्पीड को एडजस्ट करने